चाइल्डहुड बाय मार्कस नैटन। चाइल्डहुड कविता को मार्कस नैटन ने लिखा है। टुडे वी आर गोइंग टू डू इट्स समरी इन विच ऑल important questions are covered. Identify the stanza that talks of each of the following: individuality, rationalism, hypocrisy. निम्नलिखित में से उन स्टेंजा की पहचान करो जो इन प्रत्येक की बात करते हैं: व्यक्तित्व, तर्कवाद और पाखंड, और what according to the poem is involved in the process of growing up, या कविता के अनुसार बड़े होने की प्रक्रिया में क्या शामिल है, और what is the poet's feeling towards childhood, या बचपन के प्रति कवि की भावना क्या है, और या which do you think are the most poetic lines, why, आपको सबसे अधिक काव्यात्मक पंक्तियां कौन सी लगती हैं और क्यों लगती हैं। The answer of all these questions is Childhood, a beautiful poem by Marcus Nathan, has 4 stanzas. Childhood मार्कस नैटन की एक सुंदर कविता है जिसमें 4 स्टैंजाज हैं। The poet regards childhood as a period of heavenly innocence and purity of heart which is free from all earthly evils. कवि बचपन को स्वर्ग की मासूमियत और दिल की पवित्रता के काल के रूप में मानता है जो सभी सांसारिक बुराइयों से मुक्त हैं। The first stanza depicts poets' rationalism regarding childhood, hell and heaven and thinks them as fantasy. पहले स्टेंजे में बचपन, नरक और स्वर्ग के संबंध में कवि के तर्कवाद को दर्शाया गया है और उन्हें कल्पना के रूप में माना गया है। In second stanza, the poet brings out hypocrisy that grown-ups pretend about love. दूसरे स्टेंजा में कवि प्रेम के बारे में बड़े जो पाखंड दिखाते हैं उसे सामने लाता है। The love that they preach does not reflect in their acts and actions. वे जिस प्रेम का उपदेश देते हैं वह उनके कृत्यों और कार्यों में प्रतिबिंबित नहीं होता है। The poet focuses at individuality in third stanza when he thinks about his own thoughts that are his own and different from the others. कवि तीसरे स्टेंजे में व्यक्तित्व पर ध्यान केंद्रित करता है जब वह अपने स्वयं के विचारों के बारे में सोचता है जो उसके स्वयं के हैं और दूसरों से अलग हैं। The last stanza has the most beautiful poetic lines in which the poet conveys the idea that the innocence of childhood remains as long as one is a newborn and infant. अंतिम स्टेंजे में सबसे सुंदर काव्य की 4 पंक्तियां हैं जिनमें कवि इस विचार को व्यक्त करता है कि बचपन की मासूमियत वैसे ही रहती है जैसे एक नवजात शिशु और बच्चे में। As one grows, this quality begins to disappear. जैसे जैसे कोई बड़ा होता है यह गुण गायब होने लगता है।